ਮੰਡੀ ਤੇ ਟਰੈਕਟਰਾਂ ਦਾ ਤੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹੇ। ਜਿਵੇਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਬਾਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਜਰਨੀ ਦੀ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ, ਫੋਟੋ ਵੀ ਨਾਲ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਸਾਰੇ ਕਾਹੇ ਦੀ। Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. हाँ जी दोस्तों, फाइनली आप पहुँच चुके हैं मोगा ट्रैक्टर मंडी ते। जिवें तुसीं देख सकते हो इत्थे हर प्रकार के ट्रैक्टर तुहानूं मिलणगे, जिवें फार्म ट्रैक RX हो गया, 855 इंटर, सब तरह के ट्रैक्टर मिलणगे तुहानूं। बकायदा असीं कले ट्रैक्टर का रेट वगैरह सब दस्सांगे ते वीडियो दे नाल बने रहो। चलो करो इंजॉय, एक बार तुहानूं बाकी फ्रेंड तुसीं देख सकते हो सोनालिका DI 60 मॉडल हैगा जी, 2006, डिमांड 3,25,000 रुपए। तो RX 35 का जी 2015 मॉडल, डिमांड 3,45,000 रुपए। बाकी सारे ट्रैक्टरों की वीडियो असीं कल्ले ट्रैक्टर की बकायदा बना के चैनल के उत्ते पावांगे। तो वीडियो नूं तुसीं लगभग सारिਆਂ नूं देखो। एक बार तुहानूं सारी मंडी का असीं दृश्य दिखा दिंदे भी किहड़े-किहड़े ट्रैक्टर इत्थे आए ने। तो वीडियो के नाल बने रहो जी। देख सकते हो तुसीं आ सारे स्वराज खड़े ने जी, 855, 735 हो गया, 855 हो गया, एक वीर के ट्रैक्टर ने इत्थे। बाकी दूजी साइड तुहानूं दिखा दिंदे फार्म ट्रैक 60 हो गया जी, एंटर 855 देख सकते हो तुसीं। ते नाल फ्रेंड एक गल तुहानूं होर दस दईए, इत्थे तूड़ी वाले रीपर वो भी सेल ते आउंदे ने। बाकी ट्रालियां तुसीं देख सकते हो 11, 6.5 ट्राली खड़ी है, एक 10 फुट ट्राली खड़ी है। 10 फुट ट्राली जो तुसीं पिछे देखी है, इहदा रेट हैगा माई फ्रेंड 63,000 रुपए। बाकी इधर हॉलैंड खड़े ने, देख सकते हो तुसीं, न्यू हॉलैंड 3630 सुपर आ जी, एक प्लस आ, ते दूजा फार्म ट्रैक 45 का जी। बाकी सामने आ फार्म ट्रैक 60 खड़ा जी, EPI आ गया जी। सोनालिका 60 RX, बाकी आ सोनालिका DI फार्म ट्रैक 60, एंटर 475, फोर्ड 3700 जी। बकायदा असीं कल्ले ट्रैक्टर की वीडियो बना के तुहानूं एक बार फिर दस दईए अपने चैनल के उत्ते पावांगे। तो चैनल नूं कर लवो सबसक्राइब, जो भी वीर साडे चैनल के उत्ते नवें आ। ते 5911 हो गया जी। बाकी आ पुराने मॉडल के स्वराज खड़े ने, देख सकते हो तुसीं। आ 95 मॉडल आ गया जी, आ 94 आ गया जी, आ 97 मॉडल आ जी, बाहर पंप वाला अर्जन आ गया जी। बाकी तुसीं देख सकते हो ट्रैक्टर। वीडियो नूं फ्रेंड वध तो वध शेयर, लाइक ते कमेंट जरूर करिया करो भी तुसीं किहड़े ट्रैक्टर की वीडियो देखनी चाहुंदे हो। असीं तुहाडे लई कोशिश करांगे कि उस ट्रैक्टर की उन्ने रेट 'च ट्रैक्टर लभ के दईए तुहानूं। ते वीडियो नूं शेयर जरूर करियो जी। See the horizon, turn us to thousands.
ਉੱਪਰੋਂ ਸਾਰੀ ਮੰਡੀ ਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦ੍ਰਿਸ਼ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਅਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ ਇੱਕ ਵਾਰ, ਫੇਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਦਈਏ ਜੋ ਵੀਰ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਨਵੇਂ ਆ ਤਾਂ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਕਰ ਲਵੋ ਜੀ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ, ਤਾਂ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਹੋਰ ਵੀਡੀਓ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕਣ। Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on. ਬਾਕੀ ਦੂਜੀ ਸਾਈਡ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਫਰੈਂਡ, ਟਰੈਕਟਰ ਇੱਧਰ ਵੀ ਖੜੇ ਨੇ, ਇੱਧਰ ਵੀ ਸੇਮ ਉਹੀ 5911 ਫਾਰਮ ਟਰੈਕ ਆਪਣਾ 855 ਹੋ ਗਿਆ, ਨਿਊ ਹਾਲੈਂਡ, ਜੌਂਡੀਅਰ, ਸਭ ਟਰੈਕਟਰ ਇੱਧਰ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਈ ਦੇਣਗੇ। ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦ੍ਰਿਸ਼ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਫਰੈਂਡ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਉੱਪਰੋਂ ਓਵਰਵਿਊ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਫਾਰਮ ਟਰੈਕ 6055 ਹੋ ਗਿਆ, ਆਪਣਾ ਸੋਨਾਲੀਕਾ ਹੋ ਗਿਆ, 744, 5911, ਐਸਰ 353, ਫਿਰ 744, 735, ਸਾਰੇ ਟਰੈਕਟਰ ਇੱਧਰ ਵੀ ਖੜੇ ਨੇ ਫਰੈਂਡ, ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ। We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on. We'll go through the wastelands, through the highways, and on.